भाई लोगों को लगता है व्लॉगिंग बहुत आसान है, मतलब इतनी आसान है कि कोई भी कर सकता है, पर ये नहीं पता बहनचोद गांड फट जाती है मोटो व्लॉगिंग करने में। सबसे ज्यादा मुश्किल जो लगती है ना मुझे मोटो व्लॉगिंग ही लगती है भाई। इसमें क्या है, बहन का लोड़ा खुद से बात करनी पड़ती है, सामने कोई बंदा होता ही नहीं है, खुद से बात करे जाओ। औरों को देख लो भाई, फूड व्लॉगिंग देख लो, उसमें आपको बंदे मिल जाएंगे, मार्केट व्लॉग देख लो, उसमें आपको बंदे मिल जाएंगे, पर मोटो व्लॉगिंग में बहनचोद खुद से बात करनी पड़ती है। भाई मैं एक जगह रुक गया रेड लाइट पे, बराबर वाला बंदा पूछ रहा भाई साहब क्या करते हो, मैंने कहा व्लॉगर हूँ। मैं भी चौड़े में था, मैंने कहा व्लॉगर हूँ। कह रहा अच्छा तुम वही हो क्या, अगना मुंह सब दिखाते हो। मैंने कहा नहीं नहीं मैं वैसा नहीं हूँ, मैं तेरे जैसे चूतों की शक्लें दिखाता हूँ।